जैसा कि आप जानते हैं कि जब कोई फिंगर के जॉइंट को क्रैक करते हैं तो कट कट करके साउंड होते हैं, है ना। लेकिन क्या आपको पता है कि वो साउंड क्यों होते हैं? बहुत सारे लोगों को लगता है कि वो साउंड हड्डी के होते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं वो साउंड जॉइंट के बीच फंसी गैस की वजह से होते हैं। तो जब कोई जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं तो जॉइंट के बीच में जो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं वो गैस तुरंत रिलीज हो जाते हैं। इसलिए फिंगर के जॉइंट क्रैक करने के टाइम क्रैकिंग साउंड होते हैं। तो क्या जॉइंट क्रैक करना चाहिए या नहीं? तो देखो, जो लोग हर टाइम ये करते रहते हैं, जिनको ये करने से कोई पेन नहीं होते, उन लोगों के लिए ये नॉर्मल है। लेकिन जो लोग ये जबरदस्ती करने की कोशिश करते हैं और करने के बाद पेन होते हैं, उन लोगों को ये नहीं करना चाहिए।